نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح ونبيين من بعده صدق الله مولانا العظيم معزز سامعین و ناظرین اور خواتین و حضرات اور عزیز طلبہ و طالبات, اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ ہم نے اس کی توفیق سے حدیث نبوی اور صحیح البخاری کے حوالے سے پچھلی تین نشستوں میں امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الجامع الصحیح کا تین مختلف پہلوؤں سے تعارف کروایا, اور صحیح بخاری کا اسلوب, اس کا منہج اور اس کی انفرادیت, خصوصیت, دیگر تمام کتب حدیث پر اس کا امتیاز اور اس کے شرف و فضیلت کی وجوہ اور اسباب, اس پر اپنی گفتگو مکمل کی. آج بإذنہ تعالی صحیح بخاری کے اسباق شروع کر رہے ہیں. میں نے سورہ نساء کی آیت نمبر 163 کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے, اور اس آیہ کریمہ کے حصے کو اپنی گفتگو کی ابتدا میں تلاوت کے لیے منتخب کرنے کا ریزن, یعنی سبب یہ ہے کہ امام بخاری نے صحیح البخاری کی ابتدا اسی آیہ کریمہ سے کی ہے. امام بخاری نے صحیح البخاری کی پہلی کتاب جو قائم فرمائی ہے, اس پہلی کتاب کا نام ہے کیف کان بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر وحی کی ابتدا کیسے ہوئی. یہ صحیح البخاری کی پہلی کتاب ہے, اور جیسا کہ میں نے پچھلی نشستوں میں عرض کیا, پھر کتاب کے اندر وہ ابواب لے آتے ہیں اور ابواب کے تحت تراجم الابواب لاتے ہیں, اور تراجم الابواب کے بعد پھر وہ احادیث نبوی کامل سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں. بڑی ایک اہم چیز جو میرے ذہن میں یا میرے دل میں وارد ہوئی, وہ میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں. جو کتب حدیث ہیں دیگر, ان کی ترتیب اور ان کی ابتدا وہ ڈفرینٹ انداز سے ہوئی ہے. مثلا امام مسلم نے اپنی الجامع الصحیح کی ابتدا کتاب الایمان سے کی ہے, یعنی پہلی بک جو قائم کی ہے وہ ایمان کے معنی پر, اس میں پھر ایمان اور اسلام کے مضمون پر مشتمل احادیث کو لاتے ہیں. امام ترمذی, امام ابو داؤد اور امام نسائی, انہوں نے چونکہ سنن مرتب کی ہیں, یعنی سنن ترمذی, سنن ابی داؤد اور سنن نسائی, سو انہوں نے اپنی تینوں کتابوں کی ابتدا ابواب الطہارت سے کی ہے یا کتاب الطہارت کا عنوان رکھا ہے. چونکہ وہ زیادہ فقہی احکام پر مبنی ہیں, سو انہوں نے طہارت کے احکام سے احادیث کا مجموعہ شروع کیا. جبکہ امام مسلم
उनकी किताब की नौइयत इमाम बुखारी जैसी है, ये एक जैसी है, और दोनों का उनवान है अलजाम अलमुसनद असही अलमुख्तसर। तो दोनों ने सुनन नाम नहीं रखा, अलजाम नाम रखा है, यानी जमी अबवाब और मौजूआत की जामे हैं ये दो किताबें। जबकि अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई और इब्न माजा सियासत्ता के अंदर ये चारों किताबें सुनन हैं, सुनन अरबा कहते हैं इनको। सब ने किताब तहारत से शुरू की। फिर इमाम मालिक की अलमुवत्ता ले लें जो इमाम बुखारी से कबल थी, और उसको असहुल कुतुब बाद किताबिल्लाह अलबारी, ये टाइटल अलमुवत्ता इमाम मालिक को दिया जाता था कि अल्लाह की किताब के बाद सही तरीन किताब। तो उन्होंने वकूत सलात से अपनी किताब शुरू की, यानी औकात नमाज से। मगर इमाम बुखारी सबसे मुनफरद है। ये एक पैटर्न था जो आइम्मा हदीस इमाम बुखारी से कबल इख्तियार करते चले आ रहे थे। इमाम बुखारी ने बिल्कुल जुदागाना तरीका अपनी सहीहुल बुखारी के मुरतब करने में और उसकी इब्तिदा के लिए इख्तियार किया, और वो ये कि बजाय इस्लाम के मौजू से शुरू करने के, बजाय ईमान के मौजू से शुरू करने के, बजाय तहारत और नमाज के मौजू से शुरू करने के, उन्होंने बदउल वही इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका अलैहिस्सलाम की तरफ वही का नुजूल कैसे हुआ, इसको पहली किताब बनाया, और इसके बाद दूसरी किताब इमाम बुखारी ने किताबुल ईमान रखी। इस तरतीब को इख्तियार करने में जो राज मेरी समझ में आया है वो ये है, आप आशिक़ रसूल हैं, इससे आपके इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत बड़ी दलालत कायम होती है, बड़ा सबूत मिलता है। देखिए सहीहुल बुखारी के तारुफ से पहले मैंने जो सैयदा कायनात हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा अलैहिस्सलाम के मौजू पर दो नशिस्तों में गुफ्तगू की, और वो भी सही बुखारी के हवाले से ही की, यानी मदार उस गुफ्तगू का सहीहुल बुखारी था, दीगर कुतुब नहीं थी। तो उसमें मैंने ये बात की थी कि इमाम बुखारी के दिल में अहले बैत अतहार की मोहब्बत और अकीदत किस कदर थी। जहाँ भी सैयदा कायनात हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा का इस्म गरामी मुफ़रदन अकेले आया है, यानी साथ बिनतुन नबी का लफ्ज़ नहीं आया, फिर बिनतुन नबी के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ जाता है, जहाँ अकेले आपका ज़िक्र आया है, इमाम बुखारी ने जो टाइटल सहाबा कराम और सहाबियात के लिए या अजवाज मुतारात के लिए बिलउमूम इस्तेमाल होता है, रदी अल्लाह ताला अन्हो या रदी अल्लाह ताला अन्हा, वो इख्तियार नहीं किया सैयदा कायनात हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा के लिए। आलमोस्ट हर जगह आपके इस्म ग्रामी के साथ अलैहिस्सलाम लिखा है, अलैहिस्सलाम। ये आपका इहतमाम के साथ अपनी सही बुखारी में ये उसलूब इख्तियार करना अहले बैत अतहार के साथ आपकी गैर मामूली मोहब्बत और अकीदत को जाहिर करता है। फिर कई मुकामात पे जहाँ सैयदना इमाम हुसैन का जिक्र सैयदना अली शेर खुदा के साथ आया है, उन दोनों को भी लिख कर अलैहिमस्सलाम लिखा है। एक जगह पर सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन का जिक्र आया है सैयदना इमाम हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब के साथ, तो उनको भी शामिल करके अलैहिमस्सलाम लिखा है। यानी अहले बैत अतहार का जिक्र जहाँ आया है कई मुकामात पर सही बुखारी में, वहाँ इमाम बुखारी अलैहिस्सलाम या अलैहस्सलाम या अलैहिमस्सलाम के टाइटल को इख्तियार करते हैं, कलिमात को, यानी इम्तियाज़ करते हैं बाकी बरगुजीदा हस्तियों से जो सहाबा इकराम हैं, अजवाज मुतारात हैं, सहाबियात हैं। इसी तरह यहाँ आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस के साथ आपका इश्क है, आपकी मोहब्बत है, गैर मामूली मोहब्बत है, उसके लिए आपने उसलूब अपनी किताब के इब्तिदा का जुदा कर दिया, अलग उसलूब इख्तियार किया। अब आपके जहन में आएगा कि
कई फ़काना बदुल वही इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आका अलैहि सलाम पर वही की इब्तिदा कैसे हुई, वही कैसे उतरा करती थी, उस वही की कैफियत क्या होती थी, उस वक्त में आका अलैहि सलाम की हालत क्या होती, यानी इस मजमून से अपनी किताब सही बुखारी का आगाज़ किया है और पूरी किताब फिक्स की है। वजह क्या है कि बदउल वही से आका अलैहि सलाम की ऐलान नबुव्वत का आगाज़ हो रहा है, बदउल वही से आका अलैहि सलाम की बेअसत का आगाज़ हो रहा है। यहाँ से इस नुज़ूल वही से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माना नबुव्वत बेअसत और ऐलान नबुव्वत का ज़माना शुरू हो रहा है। लिहाजा इमाम बुखारी ने जुमला तालीमात इस्लाम का ज़िक्र करने से पहले तज़किरा नबुव्वत को मुकद्दम जाना है, तज़किरा नबुव्वत फरमाया है और फिर इस किताब में सात हदीस लाए हैं। पहली हदीस हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, जिस पर हम बात करेंगे आगे। फिर आगे बदउल वही के एतबार से उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से दूसरी हदीस लाए हैं, तीसरी भी आप ही से मरवी है। चौथी हदीस हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी से मरवी है इसी मज़मून पर। पांचवी हदीस फिर हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मरवी है। छठी हदीस हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से ही फिर मरवी है और सातवीं हदीस फिर हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मरवी। इस पर किताब बदउल वही ख़त्म हो जाती और इन सात हदीसों में से जो छः हदीसें आगे आ रही हैं, दूसरी हदीस नंबर से ले कर सातवीं तक, सब में सीरत नबी का बयान आया है। हर एक हदीस में आका अलैहि सलाम की सीरत तैयबा के पहलुओं का जिक्र आया है। ख़्वाह हज़रत उम्मुल मोमिनीन ने बयान किया है रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने, ख़्वाह उम्मुल मोमिनीन सैयदा ख़दीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बयान किया है, ख़्वाह दीगर मज़ामीन के तहत आया है। मगर इमाम बुखारी ने ऐसी अहादीस का इंतखाब किया है जिसमें वही की इब्तिदा का भी जिक्र आ गया है, कैफियत नुज़ूल वही का भी जिक्र आ गया है और हर एक हदीस के मज़मून में आका अलैहिस्सलाम की सीरत तय्यबा के ख़ास ख़ास पहलू बयान हुए हैं अहवाल वही के साथ, आपकी सीरत तय्यबा के, आपके अखलाक हसना के, आपके मुकद्दस और आला और अरफा किरदार के, शख्सियत के ये बयान किए। यानी आप देखिए दूसरी हदीस से आका अलैहि सलाम पर वही किस तरह नाजिल होती, कभी घंटी की आवाज़ में, कभी जिब्राइल अमीन किसी सहाबी की शक्ल में वारिद होते और नुज़ूल वही की कैफियत कैसे आप पर वारिद होती और उन लम्हात में आपका हाल क्या होता ये बयान किया है। फिर तीसरी हदीस में नुज़ूल वही की इब्तिदा जब हुई तो उससे कबल आका अलैहि सलाम के रोया सादिका का बयान है कि आपको ख्वाब आने लगे, सच्चे ख्वाब आने लगे और जो ख्वाब रात को देखते सुबह वो साबित हो जाता, उसकी हकीकत उसकी ताबीर जाहिर हो जाती। फिर आपको तन्हाई से मोहब्बत होने लगी इसका बयान करती हैं, ग़ार हिरा जाने लगे, खलवत से मोहब्बत होने लगी। फिर ग़ार हिरा में जाके क्या करते थे, तहन्नुस और इबादत, रात दिन मुसलसल मुराकबा इबादत, उसका तज़किरा आया है। फिर खाने का क्या ले जाते, हज़रत ख़दीजतुल कुबरा तैयार कर देती, फिर जब ख़त्म हो जाता ले जाते या आप पहुँचा देती हैं तो वो अपने पास एहतमाम क्या रखते, ग़ार हिरा में क़याम और ताम के मामूलात क्या थे, फिर इनका जिक्र आया। उस वही के उतरने के बाद हज़रत ख़दीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फिर आका अलैहिस्सलाम की सीरत तय्यबा के पाँच पहलू बयान किए, इनका जिक्र हम इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में करेंगे बाज़ाबता। मैं ख़ुलासा बयान कर रहा हूँ, आपकी सीरत तय्यबा पे फोकस किया है तो उसका इस हदीस में जिक्र आ गया है। फिर उसके बाद आगे छठी हदीस में फिर आपकी जवाद होना, सखी होना, करीम होना, खैरात करना, उसका तज़किरा किया है आपकी सीरत तय्यबा का। सातवीं हदीस में फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जो ख़त भेजा है हिरक्ल रूम की तरफ, उसके बाब में वहाँ पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ख़त के बाद हिरक्ल रूम ने बुलाया अबू सुफियान और एक बहुत बड़े कुरैश के वफद को और वहाँ कुछ सवाल और जवाब हुए हैं। वहाँ फिर इमाम बुखारी ने इस हदीस में तफसील के साथ आपकी सीरत तय्यबा के 14 अबवाब बयान किए।
سیرت طیبہ کے 14 ابواب ہیں, اور ان کے بعد پھر حضرت دحیہ قلبی جن کے ذریعے خط بھیجا تھا, پھر اس خط کا ذکر آیا ہے حدیث میں. گویا اس پورے باب میں ابتدائے وحی اور کیفیت نزول وحی کے ساتھ ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ, آپ کی سیرت طیبہ کا تذکرہ, آپ کے احوال کا تذکرہ, آپ کی کیفیات کا تذکرہ, اور آپ کے اخلاق حسنہ کا تذکرہ, اور آپ کے خصائص کا تذکرہ, شخصیت کے خصائص کا وہ بیان کرتے ہیں. تو اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ گویا ابتدا صحیح بخاری کی سیرت نبویہ سے ہوئی ہے, تذکرہ نبوت محمدی سے کیا ہے. کیوں؟ اب اس پر میں نے غور کیا تو جو بات میری سمجھ میں آئی وہ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. وہ اس لیے کہ امام بخاری یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ لوگوں, ایمان کس کی بدولت ملا ہے, کس کے ذریعہ اور وسیلے اور واسطے سے ملا ہے؟ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے سے, آپ ہی کی نبوت کے ذریعے سے, آپ کی رسالت کے ذریعے سے ایمان ملا ہے, آپ ہی کی نبوت کے واسطے سے اسلام ملا ہے, آپ ہی کی نبوت کے واسطے سے جملہ تعلیمات اور ہدایات ملی ہیں انسانیت کے لیے. لہذا ان تعلیمات پر جانے سے قبل بہتر ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر اپنے عقیدے کو مضبوط اور مستحکم کرو. آقا علیہ السلام کی نبوت کے باب میں اگر آپ کے دلوں میں شک رہے گا, آپ کی سیرت طیبہ کے اوپر آپ کا اعتقاد اور اعتماد اگر پختہ نہیں ہوگا, اس میں کمزوری ہوگی, کجی ہوگی, لچک ہوگی, تو پھر نہ اسلام کو پڑھنے کا فائدہ, نہ ایمان کو پڑھنے کا فائدہ, نہ دیگر تعلیمات اسلام کو پڑھنے کا کوئی فائدہ ہے. لہذا سب سے پہلے امام بخاری نے عقیدہ رسالت کو, عقیدہ نبوت کو مضبوط و مستحکم کیا ہے, اور آقا علیہ السلام کی ذات اقدس اور آپ کی سیرت طیبہ کے ساتھ ہمارا ذہن اور ہمارے دلوں کا, ذہنوں کا رشتہ مضبوط کیا ہے, اور آپ کی سیرت طیبہ کے کئی پہلو اجاگر فرمائے ہیں تاکہ وہ سورج کی طرح چمک اٹھیں, اور پھر سیرت طیبہ کی وہ جو روشنی ہے وہ ہماری سیرتوں پر, ہماری زندگی پر, ہمارے ذہنوں پر, ہمارے دلوں پر وہ پڑے, روشن ہو جائے ہماری من, اور اس روشنی کے ساتھ ہم پھر آگے ایمان کو پڑھنے کے قابل بنے اور اسلام کو پڑھنے کے قابل بنے اور نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ اور علم کے دیگر مضامین کو پڑھنے کے قابل بنے. تو تذکرہ نبوت سے امام بخاری نے اپنی کتاب الجامع الصحیح کو شروع کیا, یہ بڑی اہم چیز. اس کے بعد یہ مقصود ہے آپ کا, یعنی پہلے باب کے ذریعے ایمان اور اسلام کی تفصیلات بتانے کی بجائے آقا علیہ السلام کی ذات اقدس سے ہمارا جو ربط اور تعلق ہے, اعتقادی اور حبی اور اعتمادی تعلق, اس کو قائم کر دیا اور مضبوط کر دیا ہے تاکہ آقا علیہ السلام کی نبوت کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہ رہے. تو آپ کی نبوت پر اعتقاد کامل, مستحکم, مضبوط, بغیر شک و شبہ, بغیر کسی لچک گنجائش کے ہوگا, تو تب ہی جا کے ان تعلیمات کی کوئی قدر و قیمت ہمارے دل و دماغ میں پیدا ہوگی جن کو آگے آقا علیہ السلام نے امت کو دی ہیں یا آگے امام بخاری بیان کرنے والے. یہ مقصود ہے کہ اس پہلے باب کو قائم کرنے کا, اس پہلی کتاب کو قائم کر کے اس کے اندر جو پہلا باب لائے ہیں اور ابتدا کی ہے جس حدیث سے, اس میں میں نے عرض کیا کہ یہ آیت کریمہ سے ابتدا کی آپ نے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, فرماتے ہیں وقول اللہ جل ذکرہ انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد. تو استدلال پہلا قرآن مجید کی اس آیت کریمہ سے کیا ہے کہ اے نبی مکرم, بے شک ہم نے آپ کی طرف وحی فرمائی ہے, اور یہ وحی اسی طرح فرمائی ہے جیسے ہم نے نوح کی طرف فرمائی اور جیسے ان کے بعد آنے والے انبیاء کی طرف فرمائی. اور مختلف انبیاء پر وحی الہی کا اترنا بھی قرآن مجید کی کئی آیات میں آیا ہے, کئی آیات میں, مگر ان میں سے ایک ایسی آیت کو امام بخاری نے منتخب کیا ہے جس میں آقا علیہ السلام پر وحی کے نزول کا ذکر پہلے ہے اور بعد میں ان انبیاء پر نزول وحی کا ذکر ہے جو آپ سے پہلے گزر چکے, نوح علیہ السلام اور پھر ان کے بعد دیگر انبیاء کا. انا اوحینا الیک,
हमने आपकी तरफ वही उतारी है। फिर फरमाया कमा जैसे नूह अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया पे उतारी थी। तो आका अलैहिस्सलाम का जिक्र, आप मबूस होने में मुअख्खर हैं, सबसे आखिर हैं, मगर वही के नुज़ूल के जिक्र में सबसे मुकद्दम अल्लाह पाक ने आपको रखा। उस आयत करीमा का इंतखाब किया जो सूरह निसा की आयत नंबर 163 है। इसके बाद फिर जो पहली हदीस इमाम बुखारी ने दर्ज की है, सही बुखारी की पहली हदीस, और किताब जो है कैफ़ कान बदउल वाहय इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के अंदर पहला बाब और उसकी पहली हदीस, वो है इन्नमल आमाल बिन्नियात की। मगर ये क्यों लाए हैं? इसलिए कि हदीस हिजरत है। ये बड़ी अहम चीज़ है। यानी किताब का मैंने जिक्र कर दिया कि सही बुखारी में जो पहली किताब कायम की वो तज़किरा नबुव्वत पर और सीरत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और बयान नुज़ूल वही मुहम्मदी पर, और फिर जो पहली हदीस लाए हैं उसका मज़मून हिजरत है। उस हिजरत के मज़मून के साथ आमाल बिन नियात का जिक्र आया है। तो इसका इंतखाब क्यों किया है? मुख्तलिफ असबाब हैं, मुहद्दिसीन ने बयान किए हैं, मगर मैं सिर्फ एक नुक्ता जो बयान करना चाहता हूँ और वो ये कि हिजरत भी सीरत तैयबा का, आका अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा का एक अहम तरीन बाब है। हिजरत सीरत मुहम्मदी का अहम तरीन बाब है। मदीना तैयबा हिजरत करके आप तशरीफ़ ले गए हैं, वहाँ अपनी हुकूमत इस्लामिया कायम की है और इस्लामी तालीमात का निफास फरमाया है और एक नया दौर शुरू हो गया। तो पहली हदीस बदउल वही में तज़किरा नबुव्वत के तहत फिर हिजरत के मज़मून के साथ बयान की है, क्योंकि हिजरत का सफ़र मदीना तैयबा का सफ़र है। तो दरअसल लफ्ज़ हिजरत के ज़रिए हमारे जहनों को मक्का मुअज़्ज़मा से चला के मदीना तैयबा पहुँचाया है। अब उसके मज़मून की तरफ आ जाइए। तो चूंकि पहली हदीस है तो मैं सनद पूरी पढ़ देता हूँ, आगे हम इक्तफा करेंगे सिर्फ सहाबी के नाम से हदीस के लिए, चूँकि बुखारी शरीफ की इब्तिदा हो रही है। आप फरमाते हैं हद्दसना अल-हुमैदी अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर क़ाल हद्दसना सुफियान क़ाल हद्दसना यहया इब्न सईद अल-अंसारी क़ाल अख़बरनी मुहम्मद इब्न इब्राहिम अत-तैमी أنه سمع علقمة بن وقاص اللاثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها फ़हिजरतहु इला मा हाजरा इलैह। ये वो पहली हदीस है और ये हदीस इमाम बुखारी अपनी किताब में 7 मरतबा आप लाए हैं, 7 मरतबा मुख्तलिफ कुतुब में। तो मैं एक मज़मून इसी हदीस का जो दूसरे मुकाम पर किताबुल ईमान में, जस्ट अगली किताबुल ईमान में लाए हैं, बाबो माजा अन्नल अमाल बिन्निया वल हिस्बा, वो भी पढ़ देता हूँ। उसको बयान करते हुए इमाम बुखारी एक दूसरी रिवायत के अल्फाज लाते हैं। उसके अल्फाज हैं अन उमर इब्न अल खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल आमाल बिन्निया वलिकुल इम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतहु इलल्लाह व रसूलिही फहिजरतहु इलल्लाह व रसूलिही वमन कानत हिजरतहु लिद्दुनिया युसीबुहा अमिमरातिन यतज़व्वजुहा फ़हिजरतहु इला मा हाजरा इलैह। तो किताबुल ईमान में इमाम बुखारी इन अल्फाज के साथ लाए हैं। अब इसका माना समझा देता हूँ। आपने फरमाया और सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आकल इस्लाम की यह हदीस मुबारक मिंबर नबवी पर खुतबा देते हुए बयान की, मिंबर नबवी पर खुतबा देते हुए आपने फरमाया कि मैंने ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। आपने शायद फरमाया कि लोगों बेशक आमाल का दारो मदार फ़कत नियतों पर है, आमाल का दारो मदार नियतों पर है। अब इसको मैं थोड़ा सा इसकी वजाहत कर दूं। जब फरमाया कि आमाल का दारो मदार महज नियतों पर है, तो जहन में रख लें आमाल 3 किस्मों के हैं।
कुछ अमाल वो हैं जो मासी के हैं, यानी गुनाहों के अमाल हैं, कुछ अमाल ताआत के हैं, नेकियों के हैं, कुछ अमाल मुबाहात हैं, जो मुबाह हैं, जिनमें न कोई नेकी का अमल है न कोई गुनाह का पहलू है, वो चाहे कर लें चाहे ना करें। तो गोया अमाल की तीन किस्में हो गई हैं, अलमासी, अत्ताआत, अलमुबाहात। ये इमाम गजाली ने नियत के बाब में इह्या उलूमुद्दीन के अंदर इस बहस को फरमाया है। मैं खुलासतन सिर्फ एक ना नुक्ता ये समझा रहा हूँ, वहीं से इह्या उलूमुद्दीन में से, जिसको इमाम गजाली ने बयान किया। नियत का ताल्लुक अमाल के साथ है। सवाल पैदा होता है कि वो नियत क्या इफ़ेक्ट डालती है, अमाल को किस तरह मुतासिर करती है, और कौन से अमाल हैं जिनका दारो मदार अजर का, कबूलियत का या रद्द हो जाने का सब नियतों पर है। अगर तो अमाल मासी हैं, यानी गुनाह वो अमल है जो बेसिकली है ही गुनाह पर मुश्तमिल, अल्लाह की नाफरमानी पर मुश्तमिल है, मासीयत पर मुश्तमिल है, अल्लाह रसूल के आकाम की खिलाफ वर्जी है, तो वो अमाल मासी कहलाते हैं। तो कोई गुनाह का अमल, हराम अमल, नाफरमानी का अमल, गैर शरी अमल अगर कोई शख्स करे तो उसका दार व मदार नियत पर नहीं है। नियत भले उसके अंदर 100 मरतबा बेहतर करता फिरे, अच्छी से अच्छी नियत भी फेल हराम को फेल हलाल में तब्दील नहीं कर सकती। नियत के बदलने से और नियत को अच्छा कर लेने से हराम का ममनू फेल हलाल और तय्यब फेल में बदल नहीं सकता। कोई गुनाह का अमल अच्छी नियत की वजह से नेकी का अमल नहीं बन सकता। कोई नाफरमानी का अमल जिससे अल्लाह रसूल ने मना किया है, जैसे झूठ बोलने का अमल, किसी की चोरी करना, गीबत करना, गीबत करे इंसान, चोरी करे, गुनाह करे, किसी को कत्ल करे, दहशतगर्दी करे, झूठ बोले, धोखा देही करे, ज़खीरा अंदोजी करे, कीमतें बढ़ाए, लोगों के हकूक़ की पामाली करे, नाइंसाफ़ी करे, जुल्म करे, उद्वान करे, कोई गुनाह करे और हराम कामों का, फवाहिश का मुर्तकिब हो, कोई गुनाह का काम करे और कहे कि इसकी नीयत मेरी अच्छी थी, नीयत अच्छी थी, मैंने बुरी नीयत से नहीं किया, दरअसल मेरी नीयत ये थी, यानी बुरे काम को उसकी सफाई देना चाहे, जस्टिफाई करना चाहे किसी अच्छी नीयत से, तो उस अच्छी नीयत से गुनाह कभी सवाब में बदल नहीं सकता, गुनाह का अमल कभी जवाज में, जायज़ में बदल नहीं सकता। गुनाह गुनाह रहेगा, वहाँ नीयत का अच्छा या बुरा होना मैटर नहीं करता। ये पहला हिस्सा। उसके बाद दूसरा हिस्सा आ जाता है, अगर अमल ताआत पर मबनी है, नेकी पर मबनी है, उस पर नियत इफ़ेक्ट करती है। जितनी अच्छी नियत होगी, खालिसतन लिवजहिल्लाह होगी, महज अल्लाह की रज़ा की नियत होगी, महज अल्लाह के क़ुर्ब की नियत होगी, महज अल्लाह की फरमा बरदारी की नियत होगी, महज आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत तय्यबा की इत्तबा की नियत होगी, किसी को भलाई पहुंचाने की नियत होगी, खैर की नियत होगी, नफ़ा पहुंचाने की नियत होगी, अल्लाह का क़ुर्ब और आखरत में बुलंदी या दरजात की नियत होगी, अल्लाह की रज़ा हासिल करने की नियत होगी, नेक अमल होगा, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, नफल, सदका, खैरात, जो भी नेक अमल करेंगे और उसकी नियत भी अगर खालिसतन लिवजहिल्लाह अल्लाह के लिए होगी तो उसका दर्जा बढ़ता चला जाएगा, 10 गुना से लेकर 700 गुना तक उसका अजर बढ़ जाएगा। तो जितनी नियत आला होती चली जाएगी, अल्लाह के लिए खालिस होती चली जाएगी नियत, जितनी उस नियत के इखलास में उसकी क्वालिटी बढ़ती चली जाएगी, उतना उस नेक अमल का दर्जा, रुतबा और अजर बढ़ता चला जाएगा, उतना रुतबा बढ़ता चला जाएगा, उसका अजर बढ़ता चला जाएगा। और जितनी उस नेक अमल की नियत छोटी होती चली जाएगी, उतना उसका अजर कम होता चला जाएगा, मगर नेक अमल रहेगा, नेक अमल वो नेकी से नहीं हटेगा। तो एक तो नियत का असर ताआत पर, नेक अमाल पर ये होता है कि नियत में जितना जौहर इखलास का बढ़ता चला जाए, नियत में नेकी खालिसियत जितनी बढ़ती चली जाए, उस क्वालिटी के बढ़ने से अमल का दर्जा, रुतबा, अजर उतना बढ़ता चला जाता है। अब दूसरी साइड अपोजिट है,
अगर नेक अमल है, नमाज पढ़ रहा है, नवाफिल पढ़ रहा है, हज कर रहा है, रोज़ा रख रहा है, ज़कात दे रहा है, सदकात खैरात कर रहा है, लोगों के साथ भलाई कर रहा है, ख़िताब कर रहा है, इल्म दीन हासिल कर रहा है, इल्म दीन की तबलीग कर रहा है, दर्स दे रहा है, सब नेक अमल है, मगर नीयत अल्लाह की रज़ा नहीं है बल्कि दिखलावा है, शोहरत हासिल करना है, लोगों में इज़्ज़त और तकरीम हासिल करना है, अपनी मकबूलियत को बढ़ाना है, अपने हम असर लोगों से अपनी कदर और मंजरत को ऊंचा करना है, लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे करना है, रियाकारी है। नीयत अगर खालिसतन अल्लाह की रज़ा की बजाय दुनिया की तरफ, दुनियावी मकासद की तरफ, रिया की तरफ नीयत अगर होती चली गई तो उस अमल अपना अजर ख़त्म कर देगा, वो नेक अमल तात का अमल नहीं रहेगा, रियाकारी की वजह से कभी बायस अजाब भी बन जाता है, अल्लाह पाक उस अमल की वजह से कभी दोजख में भी उठा के फेंक देंगे कि तुमने शिर्क किया। रिया जब नीयत में शामिल हो जाए जहाँ सिर्फ अल्लाह की रज़ा होनी थी तो ये अल्लाह के साथ शिर्क हो गया, तो वो अमल गिर जाता है, वो तात तात नहीं रहती, मासीयत में बदल जाती है, कभी अपना अजर ख़त्म कर देती है। लिहाजा नेक अमल में, तमाम तात के अमल में नीयत दोनों साइड्स पर मदार है, नीयत अच्छी हो तो दर्जा बढ़ता चला जाता है, नीयत बुरी हो तो दर्जा घटता चला जाता है, हत्ता के वो बिल्कुल दर्जा ख़त्म हो जाता है और फिर वो बुराई की तरफ, बदी की तरफ, गुनाह की तरफ जाना शुरू हो जाता है। तो जो नीयत है वो दोनों डायरेक्शन पे असरअंदाज होती है ताआत में, लिहाजा ये वो जगह है जहाँ बड़ा फोकस करने की ज़रूरत है, जहाँ अपने अमाल की नीयतों के साथ हिफाजत करने की ज़रूरत है, अपने अमाल के अजर को महफूज करने के लिए नीयत को आला से आला करने की ज़रूरत है, खालिसतन लिवजहिल्लाह, ये दो चीज़ें। तीसरा किस्म जो है, जो आखिरी आज की बात यहाँ ख़त्म करता हूँ, वो है मुबाहात। आप ऐसे काम करते हैं, खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, जूस पीते हैं, मशरूब लेते हैं, सोते हैं, उठते हैं, चलते फिरते हैं, एक दूसरे के साथ मुलाकात करते हैं और एक्सरसाइज करते हैं, सारे हज़ार हा काम ज़िंदगी में, कपड़े पहनते हैं, आइज़ा अकारिब से मिलते हैं, दोस्त अहबाब के साथ आना जाना रखते हैं, ये जितने ज़िंदगी के वो अमल हैं जिनकी महज इजाज़त है, जो इन इट सेल्फ न नेकी हैं न गुनाह हैं, न तात हैं न मासीयत हैं, मुबाहात हैं, यानी शरीयत ने उन आमाल से आपको मना नहीं किया, इजाज़त है, खा सरीहन खा मानन। तो वो अगर मुबाहात, उनका मदार भी नीयत पर है, अगर वही अमल आप किसी नेक नीयत को उसके साथ जोड़ लेंगे तो वो मुबाह अमल जिसका इटसेल्फ कोई अजर नहीं था उसमें अजर आ जाएगा, वो नेकी और ताअत का अमल बन जाएगा, वही अमल उसमें बुरी नीयत को शामिल कर देंगे तो वो मुबाह था, गुनाह नहीं था, उस बुरी नीयत की वजह से वो गुनाह का अमल हो जाएगा। यानी हम अगर खाना खाते हैं तो उसमें नीयत कर लें ताकि जिस्म को इतनी ताकत हो और इतनी सकत और तवानाई आ जाए कि मैं इबादत कर सकूं, अल्लाह के दीन का काम कर सकूं, हुकूकुल्लाह पूरे कर सकूं, हुकूकुल इबाद पूरे कर सकूं, अपने फ़राइज़ बजा ला सकूं, रिज़्क हलाल कमा सकूं। आप ऑफिस जाते हैं, ऑफिस जाना, जॉब करते हैं, रोज़गार करते हैं, दुकान पर जाते हैं, फेल मुबाह है, इसमें सेल्फ न गुनाह है न सवाब है, मगर नीयत कर लें कि मैं रिज़्क हलाल कमाने के लिए जाऊं, अल्लाह रसूल का हुक्म है ताकि रिज़्क हलाल कमाऊं, सो उस रिज़्क हलाल की नीयत कर लेने से एक मुबाह अमल था उसमें उठा हुआ एक एक कदम आपका नेकी और तात बन जाएगा। बस इसी तरह आप हर मुबाह अमल पे इसकी मिसाल को ले लें, तो जो अमल इटसेल्फ जिसने आपको न कोई अजर और सवाब देना था न कोई गुनाह देना था, उसके अंदर अगर अल्लाह की रज़ा की नीयत, दीन की इत्तिबा की नीयत, आकल इस्लाम की सुन्नत की नीयत, दूसरे को नफ़ा पहुंचाने की नीयत, हलाल की नीयत, खैर की नीयत, अगर ये नीयत ऐड कर दें तो वो नीयत अपनी कुव्वत और अपनी तासीर के ज़रिए उस मुबाह अमल को तात में अपग्रेड करके तात में शामिल कर देती है। और अगर मुबाह अमल जिसका गुनाह कोई नहीं था इन इटसेल्फ, उसकी बुरी नीयत कर लें, किसी को नुकसान पहुंचाना, रियाकारी करना, धोखादेही करना, माल नाजायज जमा करना, ताकतवर होना, जुल्म करना, कोई नीयत धोखादेही उसमें ऐड कर लें तो वो उस अमल में इटसेल्फ गुनाह नहीं था मगर अब उसमें गुनाह आ गया, वो आपके लिए बायस अजाब तक बन जाता है। ये माना है इन नमल अमाल बिन नियात के, अमाल का दारो मदार नीयतों पर है, और अमाल जैसे मैंने अर्ज़ किया तीन किस्मों के हैं, हर एक नौइयत के अमल के ऊपर इस नीयत का राबता, इस नीयत का ताल्लुक और इसका असर जुदा जुदा है। आज की गुफ्तगू यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।